हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं यूलैक इलेक्ट्रॉनिक्स। और दोस्तों, यहाँ पे जो आप सेटअप बॉक्स देख रहे हो, इसमें साउंड का प्रॉब्लम है। वीडियो जो है चलता है लेकिन इसमें साउंड नहीं देता है। तो आइए इसमें हम पहले प्रॉब्लम देखते हैं कि इसमें प्रॉब्लम आखिर क्या है। तो चलिए इसमें हम सप्लाई देते हैं। यहाँ पे सप्लाई आ चुका है और यहाँ पे देख सकते हैं आप, यहाँ पे वीडियो भी चल रहा है और यहाँ पे मैंने साउंड के लिए ये केबल लगाया हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो है किसी भी प्रकार का इसमें साउंड नहीं आ रहा है। मैं यहाँ पे जो है इसके जगह पे टच अगर करता हूँ यहाँ पे, तो ये बिल्कुल यहाँ से काम कर रहा है। तो इस प्रॉब्लम को हम किस प्रकार से सॉल्व करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों, इसका जो प्रॉब्लम है ऑडियो सेक्शन से होता है। यहाँ पे मैं दूसरे अगर किट में दिखाऊं तो ऑडियो सेक्शन में 4558 जो है यहाँ पे आईसी एसएमडी में लगा होता है, जो कि साउंड सेक्शन में लगा होता है। लेकिन यहाँ पे जो है कोई भी 4558 नहीं लगा है। यहाँ पे जो है एक ट्रांजिस्टर लगाया गया है जिसका नंबर आप डिस्प्ले पर देख सकते हो। तो इसमें जो है ट्रांजिस्टर का ही यूज किया गया है आईसी के जगह पे। तो यहाँ पे जो है इसका ही फॉल्ट होगा। अगर 4558 में अगर ऐसा फॉल्ट आता है तो आप इसको चेंज करें। यहाँ पे ये मुझे मार्केट में नहीं मिला ये ट्रांजिस्टर एसएमडी वाला। तो आप इसको किस प्रकार से जो है रिपेयर करोगे, तो बहुत ही सिंपल है कनेक्शन दोस्तों। आपको क्या है कि मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ इसको। ये जो छोटा वाला आप दो रेजिस्टेंस आप देख रहे हो, छोटा सा काला वाला, यहाँ पे ये और ये दोनों, ठीक है। यहाँ पे जो है इस आईसी से जो हमारा जो है लेफ्ट और राइट यहाँ पे हमारा इनपुट होता है और इस रेजिस्टेंस के थ्रू यहाँ पे इस ट्रांजिस्टर में आता है और यहाँ पे इस दोनों में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये हमारा हो सकता है कि ख़राब है, इसके वजह से ये काम नहीं कर रहा है। तो हम इसमें सिंपली करेंगे क्या, बहुत लोग इसमें जो है जंपर का ही उपयोग करते हैं, लेकिन आपको डायरेक्ट इसमें जंपर नहीं लगाना है। तो चलिए, जंपर लगाने से पहले मैं आपको डायरेक्ट यहाँ पे चेक करके दिखा देता हूँ कि इसको अगर हम ये डायरेक्ट यहाँ पे लगाते हैं तो यहाँ पे हमारा साउंड आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है ऑडियो सेक्शन में ही फॉल्ट है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों कि 10 यूएफ का 2 कैपेसिटर ले लूँगा और उसको मैं एक पिन को इसमें लगाऊंगा और एक पिन को जो है यहाँ पे जो इनपुट आ रहा है उस पे लगाऊंगा। तो चलिए इसको जो है 2 पीस को जो हम इसमें लगाते हैं, उसके बाद मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं इस वायर को निकाल लेता हूँ और यहाँ पे मैं कैपेसिटर को ऐड करता हूँ पहले, उसके बाद फिर मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जो मैंने रेजिस्टेंस आपको दिखाया था वहीं पे आपको जो है कनेक्शन करना है। फिर भी मैं आपको एक बार बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे छोटा सा आप 2 रेजिस्टेंस देख रहे हो, इसके राइट साइड में आप यहाँ से कनेक्शन करके यहाँ पे डालेंगे और ऊपर वाला जो रेजिस्टेंस है इसमें कनेक्शन करके यहाँ पे डालेंगे। यहाँ पे 2 चैनल है, लेफ्ट और राइट। तो डायरेक्ट यहाँ पे हम कैपेसिटर के थ्रू इसमें देने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पे हम कनेक्शन इसका कर लेते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पे जो है 2 रेजिस्टेंस आपको दिखाया था, उसमें मैंने 2 वायर निकाल के इस कैपेसिटर के प्लस वाले में मैंने दे दिया है और जो माइनस वाला बचा दोस्तों उसको हम इस सॉकेट के जो लेफ्ट और राइट वाला यहाँ पे बना होता है, एक ये वाला और एक ही अंदर बना हुआ है, उस पर मैंने दे दिया है। और कैपेसिटर का जो वैल्यू है 10 यूएफ है। आप इसमें 16 वोल्ट से लेके 25 वोल्ट भी लगा सकते हो, 50 वोल्ट भी लगा सकते हो। बस इसका जो वैल्यू है 10 यूएफ होना चाहिए। तो आइए इसको हम फिर से चेक करते हैं कि इसमें जो साउंड का प्रॉब्लम है वो हमारा सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पे फिर से जो है फटाफट से इसका वायर को कनेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने सप्लाई दे दिया है और इसमें भी हमारा सप्लाई आ चुका है। तो चलिए अब मैं यहाँ से जो है साउंड बढ़ाता हूँ। पेश है नया कुरकुरे चटपटा चीज फ्लेवर, इंटरनेशनल चीज फ्लेवर और देसी मसालों का। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं
कि इसका जो अब साउंड है यहाँ पे आने लगा है। पुराने जमाने में इम्प्रेशन बनाने के लिए हम बहुत मेहनत करते थे। ये हमारा साउंड घट बढ़ रहा है। और आजकल के लड़के क्या ब्रो, आराम से इम्प्रेशन बनाओ, बस सेट वेट लगाओ। ये दूसरे जगह से इसका साउंड मैं नहीं दे रहा हूँ, इसी से दे रहा हूँ। फर्क साफ दिखता है, तभी तो घड़ी बना है भारत का नंबर 1 डिटर्जेंट पाउडर। इस्तेमाल करें बहुत नाइंसाफी है। ये अंगूठी तुम्हारी ही है ना? इसका मतलब तुम पार्टी में थी ना? तो दोस्तों यहाँ पे जो है अब जो मेरा सेटअप बॉक्स है इसमें साउंड आने लगा है। तो यहाँ पे जो फॉल्ट था ऑडियो सेक्शन में था और मैंने किस प्रकार से यहाँ पे इसको सॉल्व करके दिखाया है, तो आप इसमें सॉल्व कर सकते हो। इसमें 4558 नहीं था, अगर 4558 लगा होगा तो वहाँ पे आप इसको इजीली रिप्लेस कर सकते हो। वहाँ पे आपका जंपर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर 4558 लगाने के बावजूद भी काम नहीं कर रहा है तो आप इसमें जो है यहाँ पे 2 काला काला रेजिस्टेंस इसमें भी दिख रहा है, यहाँ पे ये वाला जो 2 पीस दिख रहे हैं आपको, तो यहाँ से लेके डायरेक्ट आपको जंपर नहीं लगाना है। जिस प्रकार से मैंने कैपेसिटर लगाया उसी प्रकार से आपको लगा देना है। तो ये 100% है कि वर्क करेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप सेटअप बॉक्स को साउंड प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हो। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।